ਉਹਦੀ ਉਮਰ ਘਟਦੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਉਹ ਆਵਾਗਾਉਣ ਦੇ ਚੱਕਰ ਚ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਆ। ਸੰਤ ਕੇ ਦੁੱਖ ਜਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟੇ, ਬਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜਮ ਦੀ ਫਾਸੀ ਤੋਂ। ਜਮ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਅਵਸ਼ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਆ। ਸੰਤ ਕੇ ਦੁੱਖਨ ਸੁਖ ਸਭ ਜਾਏ, ਸੰਤ ਕੇ ਦੁੱਖਨ ਨਰਕ ਮੇ ਪਾਏ। ਸੰਤ ਦਾ ਦੁੱਖ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਸੰਤ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਦਿੰਦਾ ਆ, ਸਾਰੇ ਸੁੱਖ ਉਹਦੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕੋਈ ਸੁੱਖ ਉਹਦੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਹੁੰਦਾ, ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਸੁੱਖ ਦੀਨ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਸੁੱਖ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਨਰਕਾਂ ਦਾ ਕੀ ਪਪਾਏ, ਨਰਕਾਂ ਦਾ ਪਾਤਰ, ਨਰਕਾਂ ਦਾ ਕੀੜਾ ਬਣਦਾ ਆ। ਸੰਤ ਕੇ ਦੁੱਖਨ ਮਤ ਹੋਏ ਮਲੀਨ, ਸੰਤ ਕੇ ਦੁੱਖਨ ਸੋਭਾ ਤੇ ਹੀਨ। ਸੰਤ ਕੇ ਦੁੱਖਨ ਮਤ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਮਲੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਬੁੱਧੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਔਰ ਜੋ ਕੁਛ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸੋਭਾ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜੋ ਵੀ ਗੁਣ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸਭ ਗਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕੋਈ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਸੋਭਾ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਸੰਤ ਕੇ ਹੱਥੇ ਕੋ ਰੱਖੇ ਨਾ ਕੋਏ, ਸੰਤ ਕੇ ਦੁਖਨ ਥਾਨ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਏ। ਸੰਤ ਦੇ ਫਟਕਾਰੇ ਹੋਏ ਨੂੰ ਦੂਰ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਤੋਂ, ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਦੂਰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਫਟਕਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਥਵਾ ਸ਼ਰਨ ਦੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਸ਼ਰਨਾਂ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਰੱਖ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਉਸਨੂੰ ਢੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਸਹਾਰਾ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ, ਸੰਗੀ ਸਾਥੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ। ਫੇਰ ਥਾਨ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਏ, ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਕਲਯੁਗ ਵਰਤ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਕਲੇਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਜਗ੍ਹਾ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਭੂਤਨਿਆਂ ਦਾ ਵਾਸਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ, ਕਬੀਰ ਜੈ ਘਰ ਸਾਧਨਾ ਸਿਮਰੀਏ, ਹਰ ਕੀ ਪੂਜਾ ਨਾਏ, ਤੇ ਕਰ ਮਰਹਟ ਸਾਰ ਕੇ ਭੂਤ ਬਸੇ ਤੈ ਮਾਏ। ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਏ ਥਾਨ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਏ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਮਾਲ ਮਾਰੀਆਂ ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਭੂਤਨੇ ਇੱਥੇ ਵਸਦੇ ਨੇ, ਭੂਤਨੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੰਤ ਕਿਰਪਾਲ ਕਿਰਪਾ ਜੇ ਕਰੈ, ਨਾਨਕ ਸੰਤ ਸੰਗ ਨਿੰਦਕ ਵੀ ਤਰੈ। ਸੰਤ ਜੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦਾ, ਦਿਆਲੂ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਤੇ ਭਾਈ ਬੜੇ ਬੜੇ ਨਿੰਦਕ ਤਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕੌਡੇ ਰਾਖਸ਼ ਵਰਗੇ ਭੂਮੀਏ ਚੋਰ ਛੱਜਣ ਠੱਗ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਹੀ ਠੱਗੀ ਮਾਰਦੇ ਰਹੇ। ਭਗਤ ਬਣ ਜਾਣਾ, ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਅਸੀਂ ਸਰਾਂ, ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਯਾਤਰੂ ਆਉਣਾ ਆਪਣੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਲੈਣਾ, ਖੂਬ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ, ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ, ਸਭ ਕੁਛ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਧਨ ਮਾਲ ਲੁੱਟ ਲੈਣਾ, ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਖੂਹ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ, ਹੱਡੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਵੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗਏ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦਾ ਠੱਗ, ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਘਰ ਦੇ ਚ ਪੁਰੋਇਆ, ਤੇ ਭਾਈ ਉਹ ਵੀ ਤਰ ਗਏ। ਸੰਤ ਕੇ ਦੁੱਖ ਤੇ ਮੁੱਖ ਪਵੈ, ਸੰਤਨ ਕੇ ਦੁਖਨ ਕਾਗ ਜਿਉਂ ਲਵੈ। ਸੰਤ ਦੇ ਦੁਖਨ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਦੁੱਖ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਮੁੜ ਜਾਂਦਾ, ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਟਕਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਬੋਹ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਕੀੜੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਕਾਂ ਵਾਂਗ ਵਰਲਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਭਾਈ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਸਾਫੀ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰੀਏ, ਸੱਤੇ ਬਲਵੰਡੇ ਦੀ।
सत्ता बलवंडा जड़ा सी उलास सी आपे मरदाने दी और कीर्तन करदा हुंदा सी। पहले सत्ते बलवंडे दे वक्त तक गुरु घर दा कीर्तन जड़ा आ ओहो ही करदे आए ने, मरदाने दी औलाद ही करदी आई आ। तो कीर्तन करदे सी, संगतां आंदियां सी, बड़ी भेटा गुरु साहब नूं मिलदी सी। ओ उहनां दा मन जड़ा आ बेईमान हो गया, कहिंदे कीर्तन ते असीं करने आ ते मान तां माया गुरु लई जांदा, साडा कीर्तन करना ताइयो माया आंदी है ना फटकारे गए, हंकार आ गया। महाराज नूं कहिंदे तुसीं हुक्मनामा लिओ, लिखो सारा सिख टका टका मैनूं दे, मेरी लड़की दी शादी है। महाराज ने एक टका गुरु नानक देव जी दा तली ते रख दे, कहिंदे इह पूरन गुरसिख सन, दूसरा टका गुरु अंगद देव जी दा, तीसरा टका गुरु अमरदास जी दा, चौथा टका गुरु राम दा, अपना एक पैसा रखिया। कहिंदे मैं सिखी जे धारण करा, उहनूं बड़ा गुस्सा आया, इह ते मेरे नाल मजाक कर रहे ने, लगा मां करन तुसीं आया, तुसीं आया ज्यों लगा असीं कीर्तन करने ताइयों तुहाडी मानता है, ताइयों तुहाडी गुरगद्दी तुहाडी इह आ, ज्यों निंदिया करन लगा। महाराज गरीबी दी पुंज, गुरु सच्चे पातशाह अर्जन देव जी गरीबी दे पुंज सुनदे रहे निंदिया। जदों निंदिया करदा करदा भाई वडेरियां ते गया, गुरु अमरदास जी, गुरु रामदास जी, गुरु अंगद देव जी, गुरु नानक पग जेले पहुंचया, तो उसले महाराज ने कहा जा जिस मुंह नाल तू निंदिया करा पटकारिया गया, जा तेरा मुंह जड़ा आ पवे, फटकारिया गया इस मुंह नाल जिस नाल निंदा कर। फिर की होया, मुंह च गंद पै गया, मुंह सड़न लग पिया, कीड़े पै गए, हाहाकार करदा रहा, ते नाल मारन क्या जेड़ा इहदी सिफारिश करेगा उहनूं खोते ते चढ़ा के काला मुंह करके ते सारे अमृतसर च घुमाणा। बस ऐ सजा देती पी, ओह ते फटकारिया गया कि गुरु नानक दी निंदिया कीती है, उहनूं ऐसा काला मुंह करके खोते ते चाढ़ सारे दरबार साहब घुमाणा अमृतसर। ज्यों उहदे मुंह च गंद पै गया, सड़ियान हो गई, कीड़े हाहाकार, उहदी चीखां चिंगाणा सुनिया ना जाण, ते भाई लद्दा पारे पुकारी, भाई गुरु साहब भी बेअंत ने ते सिख भी बेअंत ने, जे गुरु साहब बेअंत बख्शिशां करन वाले ते वाह वाह, उहदे घर जिहड़े उहदे जन ने सेवक ने सिख ने उहनां दा वी बेअंत लीला चर्च कथा। डरते मारे कोई मां गुरु साहब कोल जान ही ना, भाई लद्दा गुरु दा सिख निकलिया, कहिंदा इह कौन चीखो पुकार कर रहा, कुरलाला कर रहा, कहिंदे महाराज सत्ता बुलवांदा आ दोनों भरा, की हो गया ते कीर्तन ही असीं महाराज गुरु दे फटकारे होए ने, किस तरह इन्हां ने निंदिया कीती, महाराज जिस मुंह नाल निंदिया कीती ओह मुंह दे विच कीड़े पै गए ने, सड़ियाण आ रही आ और कोई उहनां नूं देख नहीं सकदा। फिर महाराज गुरु साहब ने ऐ कीता सी, कहिंदे जिहड़ा सिफारिश करेगा उहनूं खोते ते चाढ़ के काला मुंह करके ते सारे अमृतसर घुमाण। वाह, भाई लद्दा ने उत्थों ही मुंह काला कर लिया, खोता फड़ के उत्ते चढ़ गया, सारे अमृतसर च घूमन लग पिया। भाई तान्या सिखी गुरमुखो, पिछे मुंडे कुड़ियां लग गए मार तालियां मार, रौला पै गया। जिसने भाई लद्दा हरिमंदर साहब दे कोल है ते रौला पिया आ, अंदरों गुरु साहब अंदर हरिमंदर साहब बैठे गुरु, कहिंदे बाहर रौला काहदा आ, कहिंदे भाई लद्दा महाराज काला मुंह कीता खोते ते चढ़िया है। महाराज वाह वाह उथे झूमन लग पे, महाराज अखां चुन चुका नठे महाराज उतो, भाई लद्दा नूं भाई छाती च लिया, कुट के जफ्फी च लिया, कहिंदे भाई लद्दा पर पुकार, हथ जोड़ के अखां नीर बहा, कहिंदा महाराज बख्श नूं ते गुरु घर दे कीर्तनी सन भुल गए। भाई महाराज ने बख्श दिता, बख्श दिता। इस महाराज की कहिंदे ने, संत किरपाल किरपा जे करे, नानक संत संग निंदक भी तरै। भाई लद्दा ने
पर भुखारी ने बख्शा लिया। संत के दुखन सर्प जोन पाए, संत के दुखन त्रिगद जोन करमाए। संत दा दुखी जिंदगी जेड़ा आ सप दी जूना पैंदा आ। सप दी जूना माने सप दी किस्म जेड़ियां ने काइंड रिंगण वालिया, मतलब रिंगदा आ, रिंगदा रहिंदा आ, इहो जिहा जूना च पैंदा आ। त्रिगद टेढ़ियां चलण वालिया ठूईयां ठाईयां कीड़े मकौड़िया वाले ने जूना उन्हां च पैंदा आ। किरम आए कीड़े किरम बनदा आ। 84 लाख जूना च थवा भटकदा रहिंदा आ। संतन के दुखन तृष्णा में जले, संत के दुखन सब को छले। तृष्णा दी आग विच जलदा रहिंदा, तृष्णा दी पट्ठी विच जलदा ही रहिंदा, उन्नू शांति है ही नहीं। और सबनू धोखा दिंदा, उहदी अवस्था ही धोखे वाली हो जांदी आ। धोखा ही दिंदा इहनां दा, छलदा ही रहिंदा, कपटी हो जांदा, क्रोधी कामी सारे ऐब उहदे च आ जांदे ने। संत के दुखन तेज सब जाए, संत के दुखन नीच निचाए। संतां दे दुखी जड़े ने उन्हां दुख देंदे ने, निंदे आदि करदे ने, सारा तेज प्रताप ताकत उन्हां दे चली जांदी आ, निर्बल हो जांदे ने, प्रिष्टे जांदे ने, और नीचां दे नीच हो जांदे ने, भैड़े हो जांदे ने। संत दुखी का थाओ को नाहे, नानक संत पावे तां ओए वी गत पाए। संतां दा निंदक दुखी उहदा कोई टिकाणा नहीं, कोई उहनूं साथ नहीं दिंदा, कोई उहनूं अपने गले नहीं लांदा। दुदकार देने भाई ऐसा हो जांदा आ कि उहदा कोई संगी साथी रहिंदा ही नहीं। और फिर महापुरश कृपा कर तो एहो जे फटकारे होए दे उहदी भी गति महाराज करदे ने। महाराज कहिंदे ने बख्श लैंदे ने, गत पाए। संत का निंदक महात ताई, संत का नंद खिंटिक न पाई। महात ताई अत दा कलजुगी, बहां कलजुगी जीव औगुणा दा भरिया हो जांदा है। संतां दा निंदिया करन वाला इक पल पर भी खिंटिक न पाई, एक पल पर भी उन्हें शांति नहीं मिलती, आराम नहीं मिलता, भटकदा ही रहिंदा है। संत का निंदक महात्यारा, संत का निंदक परमेश्वर मारा। संत का जड़ा निंदक आ महा जालम हत्यारा बन जाता है, कठोर जालम बन जाता है। और परमेश्वर की मार पैंदी आ, सरापिया जांदा आ, फटकारिया जांदा है। संत का निंदक राज तहीन, संत का निंदक दुखी यार दीन। राज भाग दुनिया के सारे सुख सारे नठ जांदे ने, हीन मैंने उस तो दूर हो जांदे ने, खाली हो जांदा, कंगाल हो जाता है। और इन्ना दुखी हो जाता है कि पैसे पैसे नूं हर एक दे अगे हाथ अड़दा फिरदा है। दीन हो जाता है। संत के निंद को सर्व रोग, संत के निंद को सदा विजोग। जिन्ने सारे दुनिया दे रोग बीमारियां ने ਉਹ ਸੰਤ ਤੇ ਨਿੰਦਕ ਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਵਿਛੋੜਾ ਭਟਕਣਾ ਆ ਸਭ ਸਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਸੇ ਭਟਕਣਾ ਵਿਛੋੜੇ ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਟੁੱਟਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਨਿੰਦਕ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਆ।
संत की निंदा दोख में दोख, नानक संत पावे ता उसका भी होए मोख। संतां दा जरा निंदक आ पापां विच वड्डा पापी, पापां दा भरियाया दुखां दा दुख प्रिश्टिया होया आ। और महाराज जान संत बख्शिश कर, महाराज गुरु नानक देव जी कहंदे ने ते उन्हों भी मुक्ति द्वार देंदे ने, उन्हों भी बख्श लेंदे ने, उन्हों भी गले ला के सारे उदे औकन दूर हो जाते ने। संत का दोखी सदा पवित, संत का दोखी किसे का नहीं मित। संतन दुख देन वाला पाई मलेश हो जांदा, पवित्र हुंदा, ओज हुंदा या हमेशा ही अंदरों बेईमान हुंदा या। एक काम करो लो मुहकार दी अग्नि उदे पट्ठी च जलदा ही रहिंदा है। और किसे दा मित्र नहीं हुंदा, इन्ना मलेश कपटी हो जांदा, अपवित्र हो जांदा। संत के दोखी को डान लागे, संत के दोखी को सब त्याग। जम दा डंड जड़ाया, जम दे डंड तो वो बच नहीं सकदा, दोखी बच नहीं सकदा। मारे कहने जम कर मुगल चढ़ाया, जम दे रूप दे विच सारे कलेश आ जाते हैं और उसनु सब उदा साथ छड़ जाते हैं। सब सारे उन्हें तर्क करते ने, लागे नहीं कोई जानता। जिसा सत्ते बुलवंडे दे कोल कोई नहीं सी जानता, उदी औलाद ने भी उन्हें छड़ दिता। संत का दोखी सदा बिकारी, संत का दोखी जन, संत का दोखी महाहंकारी, संत का दोखी सदा बिकारी महाहंकारी। संतां दा दोखी जड़ाया महाहंकारी, होमे दा भरिया हुंदा वा और जम दा डंड उदे सिर ते, होमे दा किला ठोकिया हुंदा, जम दा डंड हर वक्त उदे सिर ते हुंदा है। सदा विकारी, विषय विकारां च हमेशा लगा रहिंदा है, विकारी बनिया रहिंदा है। संत का दोखी जन्मे मरे, संत की दुख ना सुख ते टरे, जमदा ही मरदा रहिंदा है। 84 लाख जूना ची घूमदा रहिंदा है और जिन्ने सुख ने हमेशा दुखी रहिंदा है, सुख ते टरे हमेशा दुखी रहिंदा है, सुख नेड़े नहीं आंदा। संत के दोखी को ना ही ठाओ, नानक संत पावे ता ले मलाए। संत दा दोखी जड़ा या निंदक दुख देन वाला, उनु टकाना ही कोई नहीं, हमेशा पटकड़ा पटकदा ही रहिंदा या। ते महाराज कहंदे ने संत जान दयालु कृपालू होण, उनु गले ला लैंदे ने। संत का दोखी अदबी ते टूटे, संत का दोखी किदे काज ना पहुंचे। अदबी ते टूटे दोखी जड़ा निंदक आ, अदबी ते टूटे मतलब किते सिरे चढ़दा ही नहीं, जिस काम नू हाथ पैंदा आ ओहो ही काटा ही काटा, काटा ही काटा। बरकतां उड़ जांदियां ने और कोई काम उदा सफला नहीं हुंदा। संत के दोखी को उद्यान परमाई है, संत का दोखी उजड़ पाई है। उद्यान उजाड़ जंगल बिया वांत च परमदा पटकदा रहंदा है, अथवा ऐ जेड़ा उद्यान बिया मान है विषय विकारा दा, काम करो लो मोहकारा दा, इदे विची सड़दा वलदा रहता है, भटकदा रहता है और कुराए रस्ते प्यार ना रस्ता मिलता ही नहीं।
जी भी जंगल भी आ वाण वाली नठिया जांदा चंगे रस्ते पैंदा ही नहीं। संत का दो की अंतर दे थोथा ज्यों सांस बिना मृत की लोथा थोथा खाली हो जाता। जिस बां संत नो खाली हुंदा है फिर महाराज किस तरह जिस तरह मुर्दे की लोथ पई हुंदी है सांस तो बिना लोथ जिस तरह मुर्दा पिया हुंदा है इस तरह थोथा संत के दोखी की जड़ किछ ना अपन बीज आपे ही खा। संत का दोखी निंदक जेड़ा या उखड़िया ही रहंदा या उदा टकाना जड़ है ही नहीं वेशा ही उखड़िया रहंदा या कड़कदा रहंदा है नठदा रहंदा है उनको टोई है ही नहीं और जो करदा या मतलब निंदिया करदा या उदा फल खांदा या उदे भोग भोगदा या अपना बीज जेड़ा या बीजिया होया आपे सामने आ जांदा खांदा। संत के दोखी को अवर न रखन हार कोई नहीं रख सकदा बचा सकदा उन्हों दुनिया दे विच क्योंकि संत ते नानक साध प्रभेद ना पाई भाई संत ते रब दा स्वरूप हुंदा है आप रब होए ते रब ने फटकारिया होए तुनु कौन रख सकता दुनिया च कौन ढोई दे सकता किते दे सकता कोई इक्को ही दे सकता फिर वो संती देसा ले उभार नानक संत पावे ता ले उभार ओनू रख लैंदा उभार लैंदा बचा लैंदा है ते दृष्टि चा कनका वेशवा पापा दा हार गाल विच परोया ते संत दे बेड़े चल गए तोता दिता पड़ा भाई उभार लैंदे ने संत बख्शा लैंदे ने बख्शांदे ने संत का दोखी इउं बिल लाए आहा ऐसा बिलकदा आया कुरलांदा आया किस तरह कुरलांदा रहंदा आया ज्यों जल बिहून मछली तड़फड़ाए जल चो मछी बाहर कढ़ते हो तड़फ तड़फ के मर जांदी है क्योंकि जल तो बगैर रह सकती नहीं अथवा टुट जांदा है अंदरों लिव छुड़की लगी तृष्णा माया अंबर बुझता है। संत का दोखी भूखा नहीं राजा ज्यों पावक इंद नहीं त्रापै एनी तृष्णा दी अग्नि लगी रहती है उन्हों क्यों रजदा है ही नहीं सब कुछ बेच बट के कंगाल हो जाता फिर मंगता हो जाता है और किस ना महाराज कहते ने जिस ना अग दे विच बालन पाई जाओ खाई जाती है बालन साड़ी जाती है साड़ी जाती है उदी तृप्ति होंगी नहीं इस तरह संतां दा दुखी इस तरह की हालत हो जाती है। संत अगा दोखी छुटे अकेला ज्यों बुआड़ तिल खेत माए दोहेला संतां दा दोखी उदा साथ कोई नहीं दिंदा अकेला ही नठदा पड़दा सड़दा रहंदा आ किस ना जिस तरह तिलां दे खेत दे विच चंगे बूटे तिलां वाले बीजा वाले ते जिमीदार कट के लैंदा अपने और जेड़े माड़े हुंदे ने सड़िया होया जड़ा हुंदा उन उत्थे सड़ जांदा वो सड़दा रहंदा खेत दे विच इस तरह संतां दा दुखी अकेला ही सड़दा रहंदा है। संत का दुखी धर्म ते रैत संत का दुखी सत मिथ्या कैत संतां दा जड़ा दुखी आ उस दे उदे कोल शुभ कर्म रहंदे ही नहीं धर्म रहंदा ही नहीं उदे च
चंगे कामां उदे नेड़े नहीं रहिंदे, हमेशा बुरा ही बुरा, बुरा ही बुरा करता है, बुरा तकदा, बुरा बोलता, बुरा करता, और हमेशा झूठ ही बोलता रहिंदा है, उदा अतवार ही उड़ जांदा, मिथ्या कैद उदी जबान च चिड़चिड़ापन रस रहिंदा, नहीं झूठ ही झूठ, झूठ ही झूठ। किरत निंद का तुरी पिया, नानक जो तिस पावे सोई थिया। जेड़ी निंदक दा पैड़ा सुभा तुर तो ही पैड़ा है, तुर तो ही पिया होया है, वो कोई उन्हें सुधार सकता ना ही सुधर सकता या, क्योंकि वाहिगुरु ने जिस तरह उनके कर्म कांड सन, जिस तरह उनका क्रिया काम सी, जो करता सी उसके मुताबक उस नूं उत्थे सुट्टिया होया, उस तरह ही वो करता है, उस तरह ही भोग भोगता है अपने कर्मा का। संत का दुखी बिगड़ रूप होए जाए, संत के दुखी को दर गए मिले सजाए, उसका स्वरूप बिगड़ जाता है, भैड़ा हो जाता है, और निंदक का देख फटकारिया जाता, नानक फिक्के बोलिए तन मन फिक्का होए, तन भी फिक्का मन भी फिक्का। और दरगाह दे विच उन्हें सजा मिलती है, जम दा डंड तो बच नहीं सकता डंडे तो। संत का दुखी सदा सहकाई है, संत का दुखी ना मरे ना जीवाई है, संतां दा जेड़ा दुखी आ निंदक है, होमे हंकार दे विच हमेशा ही मरदा जमदा रहिंदा आ, उदे विच ही मरिया रहिंदा आ, होमे दी हंकार दी अग दे विच ही तड़फ रहिंदा आ, अते उस नू गुरमत दा जीवन मिलता ही नहीं, जींदा है ही नहीं, जीवाइए वो कित्थों जीवना, उन्हें हमेशा मुरदे लोथ वांग मारा ही कहिंदे ने, जिसा लोथ वांग पिया रहिंदा जीवन, उहदे च कहिंदा जीवन की हुंदा, जीवन शुभ गुणां दा जीवंदा, जीवंदा कहिंदा आत्मक रस जदों आंदा, खेड़ा आंदा उदों जीवंदा है, उहदे नेड़े नहीं आंदा दुखी दे। मूल जिहड़ा लै के आंदा उहने भी गवा के चलिया, चला जांदा, चलिया जवारिया दोए हथ चा। इस करके निराश होके खाली हथी चला जाता है। संत के दोखी की पुजे ना आसा, संत का दोखी, संत के दोखी की पुजे ना आसा, संत का दोखी उड़ चले निराशा, उदी आस उदा जड़ी फुरने हुंदे ने, मैनू ए मिलना चाहिदा मेरे हिरदे दे विच नाम दी अमर दी बूंद पैनी चाहिदी आ, ओ तो खाली जांदा आ, मनमुख हो के जांदा आ। संत के दुख ना तृष्टे कोई, जैसा पाए पावे तैसा कोई होए, संत के दो ना तृष्टे कोई, संतां दा जड़ा दुखी आ उसकी तृष्णा बुझदी नहीं, तृष्णा दी पट्टी च जलदा ही रहिंदा, और जैसा पावे तैसा कोई होए, दिसरा दी दृष्टि भावना करता आ, मंदे काम करता आ, उस ही हो जाता आ, ये बड़ी समझने वाली गल है भाई। जिस तरह असी बोलने साढ़े हिरदे च उस तरह उकर जाता, बहुत
सोफिस्टिकेटेड कंप्यूटर अंदर लगा है, आला लगाया जिन्हें कहते चित्रगुप्त, बस बच नहीं सकता।